नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रेम सिंह। आप सभी का दिल खोलकर स्वागत है हमारे ब्लॉग्स में। और जिन भाइयों को अभी ये वैकेंसी रेलवे ग्रुप डी की चल रही है, पोस्ट प्रेफरेंस किस प्रकार डालें और फार्म कितने जब फार्म आने के बाद, अप्लाई होने के बाद कितने दिनों बाद डालना चाहिए, ये सारी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सारी चीज़ें नोटिफिकेशन देता रहूँगा आप लोगों को। नमस्कार, जय हिंद।